ये आदमी बस के यात्रियों से कहता है तुम मेरे बच्चों की माँ बनोगी। तो लड़की कहती है वो भाई साहब क्या आपका दिमाग खराब हो गया है, ये क्या बोल रहे हो, मुझे नहीं बना किसी की माँ। तब ये दूसरी लड़की से कहता है प्लीज तुम मेरे बच्चे की माँ बन जाओ ना, मेरा बच्चा बहुत प्यारा है। ये लड़की गुस्से से खड़ा होकर इसके डोलची से कपड़ा हटा देती है तो उसमें कोई बच्चा नहीं रहता। तब लड़की कहती है यह क्या मजाक है, तुम किस बच्चे की बात कर रहे हो। तो लड़का कहता है मेरे होने वाले बच्चों की बात कर रहा हूँ। तभी ये लड़की कहती है दीदी ये आदमी हम दोनों को बस में अकेला देकर छेड़ने की कोशिश कर रहा है। तो ये भी कहती है ये क्या तरीका है, तुम देखने में तो शरीफ घर के लगते हो लेकिन करते हो एकदम घटिया हरकत। लेकिन दोस्तों आखिर ये लड़का इन दोनों लड़कियों को ऐसी बातें क्यों बोल रहा था, यहाँ जरूर कुछ गड़बड़ है। तभी लड़का उठपटांग बात बोल रहा था। तो उसे जानने से पहले वीडियो को एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम जरूर लिख देना। दरअसल कुछ महीने पहले इस लड़के की पत्नी बच्चे सहित डिलीवरी के दौरान भगवान के प्यारे हो गए थे, तब से यह उनकी याद में पागल सा हो गया है।